भारत में अगर किसी ट्रैक्टर को सरकारी भरोसे, देसी इंजीनियरिंग और टिकाऊपन का प्रतीक माना गया तो वह था एचएमटी ट्रैक्टर। आज के युवा किसानों के लिए एचएमटी किसी पुराने खटारा ट्रैक्टर का नाम हो सकता है, लेकिन 1960 से लेकर 1980 के दशक तक कई इलाकों में ट्रैक्टर का मतलब ही एचएमटी हुआ करता था। मगर फिर ऐसा क्या हुआ कि जो कंपनी आज़ादी के बाद भारत के औद्योगिक सपनों का हिस्सा थी, वही कंपनी और उसके ट्रैक्टर 1990 का दशक आते आते और भारत की अर्थव्यवस्था खुलते ही हाशिए पर चली गई और एक वक्त पर इसके इतने बुरे दिन आ गए कि एचएमटी कंपनी ही बंद हो गई। ये कहानी सिर्फ एक ट्रैक्टर ब्रांड की नहीं है, यह कहानी है सरकारी कंपनियों के ढीले रवैये, लाइसेंस राज, बदलती अर्थव्यवस्था और समय के साथ तालमेल ना बैठा पाने की गाथा। सब कुछ बताएंगे आपको आज के इस एपिसोड में। हिंदुस्तान मशीन टूल्स यानी एचएमटी की स्थापना 7 फरवरी साल 1953 में हुई थी। बहुत कम लोगों को पता है कि ये कंपनी पूरी तरह से सरकारी थी। एचएमटी भारत सरकार के भारी उद्योग मंत्रालय के तहत बनाई गई थी। इसे बनाने के पीछे मकसद था कि भारत को मशीन टूल्स में आत्मनिर्भर बनाया जा सके, विदेशों पर निर्भरता कम हो और भारत में भारी उद्योग और इंजीनियरिंग की नींव रखी जा सके। इसलिए अपनी शुरुआत में एचएमटी ने सीधे ट्रैक्टर नहीं बनाए, बल्कि एक कंपनी अलग अलग मशीनों के टूल्स बनाती थी, घड़ियां बनाई, प्रिंटिंग मशीनें बनाई और दूसरे मशीनरी सेक्टर के लिए ये कंपनी काम कर रही थी। लेकिन फिर 1960 के दौर में एचएमटी ने ट्रैक्टर बिजनेस में कदम रखा। 1950 से 60 के दौरान भारत में खेती पूरी तरह से बैलों पर निर्भर थी और ये वही वक्त था जब हरित क्रांति की भी तैयारी शुरू हो रही थी। सरकार चाहती थी कि इस क्रांति में ट्रैक्टर भी देसी हों और इसी सोच के तहत एचएमटी को कृषि यंत्र निर्माण में उतारा गया। लेकिन मशीनों के टूल्स बनाने और पूरा ट्रैक्टर बनाने में बहुत फर्क है। खास तौर पर इंजन बनाना आज भी सबसे चुनौती भरा काम है। इसलिए एचएमटी को ट्रैक्टर बनाने के लिए किसी अनुभवी कंपनी की ज़रूरत थी और इस काम में एचएमटी की मदद की जेटोर ने। ये यूरोप की एक मशहूर कंपनी है जो आज भी वर्ल्ड क्लास एग्री मशीनरी और ट्रैक्टर बनाती है। इसलिए शुरुआत में इन ट्रैक्टरों में जेटोर का डिज़ाइन था और एचएमटी की मैन्युफैक्चरिंग, और ये ट्रैक्टर पूरी तरह से भारत में बनी। 1960 के दशक में एचएमटी ने अपना पहला ट्रैक्टर उतारा। एचएमटी के सबसे लोकप्रिय मॉडल एचएमटी 3511, एचएमटी 3522 और एचएमटी 5911 रहे। किसानों को एचएमटी के ट्रैक्टर इसलिए खूब पसंद आने लगे क्योंकि इनकी मजबूत और भारी बॉडी होती थी, बहुत ही सिंपल मैकेनिकल डिज़ाइन होते थे, इनमें ना के बराबर इलेक्ट्रॉनिक्स होते थे जिससे बहुत आसानी से रिपेयरिंग भी हो जाती थी। ऊपर से किसानों को सरकारी कंपनी होने का भरोसा होता था और इससे भी बड़ी बात, किसानों को ये ट्रैक्टर सरकारी स्कीम और सब्सिडी के तहत भी मिल जाते थे। नतीजतन एचएमटी के ट्रैक्टरों की सेल्स बेतहाशा होने लगी। अब भारत 1970 से 80 के दौर में था और ये वही वक्त था जब हरित क्रांति अपने चरम पर थी और ट्रैक्टर खरीदने के लिए किसानों के पास पैसा भी आ गया था। और इसमें एक चीज़ ये भी थी कि निजी कंपनियां अभी भारत में बहुत मजबूत नहीं हुई थी, इसलिए भी एचएमटी के ट्रैक्टर खूब बिक रहे थे। एचएमटी की जो मेन ताकत थी वो था सरकारी सपोर्ट, फिक्स्ड ग्राहक बेस, बड़े किसान और कोऑपरेटिव सोसाइटी। उत्तर भारत, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र जैसे राज्यों में एचएमटी ट्रैक्टर खूब चले। मगर फिर आते हैं एचएमटी के बुरे दिन। एचएमटी के पतन की वजह एक नहीं है, बल्कि इसकी कई परतें हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ है सरकारी कंपनी होने की कमजोरी। एचएमटी की जो शुरुआत में ताकत थी वही बाद में कमजोरी बन गई। सरकारी कंपनी होने के कारण फैसले बहुत धीमे होते थे, नई टेक्नोलॉजी अपनाने में देरी होती थी और इसलिए प्रोडक्ट अपग्रेड लगभग ना के बराबर किए गए। जब प्राइवेट कंपनियां हर 2-3 साल में नए मॉडल ला रही थीं, तब एचएमटी वही पुराने 1960 और 70 के दशक के डिज़ाइन बेच रही थी। फिर 1980 के बाद प्राइवेट कंपनियों का दबदबा बढ़ने लगा। इस दौर में बाजार में महिंद्रा, स्कॉट और टाफे जैसी कंपनियों के ट्रैक्टर भी आने लगे। ये ट्रैक्टर बेहतर माइलेज देते थे, ये हल्के लेकिन ताकतवर भी थे और इनके ज़्यादा डीलर और सर्विस नेटवर्क भी थे, लिहाजा एचएमटी इनसे मुकाबला ही नहीं कर पाई। अब एचएमटी इससे संभल भी नहीं पाया और फिर 1991 में आर्थिक उदारीकरण नीति आ गई और भारत में लाइसेंस राज खत्म हो गया। इसके बाद ट्रैक्टरों में विदेशी टेक्नोलॉजी खुलकर आई, मार्केट में कंपटीशन बहुत तेज हो गया और ऐसे दौर में एचएमटी जैसी कंपनियां, जिनमें ज़्यादा स्टाफ हुआ करता था, कम प्रोडक्टिविटी थी और ज़्यादा लागत भी थी, इस नए सिस्टम में एचएमटी टिक नहीं पाई। फिर जब एचएमटी के ट्रैक्टर कम बिकने लगे तो धीरे धीरे इसके डीलर भी कम होते गए, जिससे स्पेयर पार्ट्स मिलने में दिक्कत आने लगी और किसानों का भरोसा टूटने लगा। और ट्रैक्टर एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बिना सर्विस नेटवर्क के चल ही नहीं सकता। यहाँ एचएमटी बहुत पीछे रह गई। 1990 के दशक में एचएमटी की बिक्री नाम मात्र के लिए रह गई।
फैक्ट्रियां घाटे में जाने लगी और सरकार ने भी कोई नया निवेश नहीं किया। और फिर 2000 के बाद HMT ट्रैक्टर व्यावहारिक रूप से बाजार से गायब ही हो चुके थे। HMT क्योंकि सरकारी कंपनी थी तो एक दिन में दिवालिया तो घोषित नहीं किया जा सकता। साल 2000 से 2010 तक कंपनी का घाटा लगातार बढ़ता चला गया। फैक्ट्रियां एक एक करके बंद होने लगीं, कर्मचारियों को VRS दिया जाने लगा और फिर 2016 के बाद HMT की ज़्यादातर यूनिट्स बंद हो गई और ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग पूरी तरह से खत्म हो गई। आज HMT सिर्फ कागजों में या सीमित सरकारी संरचना में ही मौजूद है, मगर आज कई गांवों में 1960 के दशक के HMT 3511 और 5911 ट्रैक्टर आज भी गांवों में काम कर रहे हैं और उनके इंजन अच्छे से चल रहे हैं। बाकी खेती किसानी से जुड़ी ऐसी काम की खबरों के लिए आप किसान तक को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।